Today we'll study about structure of atom, atomic structure. Okay. So our topics for discussion is alpha particle scattering experiment, then Rutherford model of atom, then we'll see what is Niels Bohr suggested model of atom, then energy level diagrams when electron jumps from one orbit to another orbit, then the difference of energy in two orbits that gets emitted, that comes out. So we'll study about the energy level diagram. Then hydrogen spectrum. Essentially you need to know that energy of electron in a hydrogen atom. Then we'll see different types of spectral lines, different types of frequency that comes out because of electron transition, and we classify these lines as Lehmann, Balmer, Paschen, Brackett and Pond series. So let us study with the alpha particle scattering experiment. So now we are trying to understand what is an atom. Okay, what atom consists of? You know that atom is electrically neutral. Okay, and atom also contains electrons and protons. Charged particles are also there. Okay, so the journey started with Dalton's theory of atom. Then comes your Thomson model of atom. He also suggested that atom is electrically neutral, and positive and negatively charged, those are imbibed, those are composite. They say laddu hota hai na, laddu. So positive, negative, ek saath mila hua hai, isliye atom is electrically neutral. And we have as many number of electrons, as many number of protons. Protons are positively charged particles, electrons are negatively charged particles. So Rutherford first tried to understand the structure of atom. What is there inside the atom? Okay. So we have taken a very thin foil of gold, okay, less than 1 millimeter thickness, a gold foil, just like paper. We have taken a paper foil of gold, okay, this is the gold foil. And now there is a alpha scattering experiment. So we know that from radioactivity, the radioactive elements are the source of alpha particle. So here somehow there is a alpha source, radioactive source, which generates alpha particle. Okay, and this is the gold foil. So gold foil contains atoms. Okay, now when the alpha particle crosses this gold foil or strikes the gold foil, what happens to alpha particle? In order to detect that, he evacuated and taken the entire system in an evacuated chamber. And there is a zinc sulfide screen here. What does zinc sulfide does? Zinc sulfide kya karta hai? Ki agar zinc sulfide ka layer rahega screen mein, to it produces scintillating effect. ठीक है? Twinkling effect. जैसे जैसे alpha scatter करेगा, तो twinkling effect करेगा. और कितना alpha particle आया, उसको detect करने के लिए we can have a camera here. Okay, to detect the alpha particle. तो ये जो एक्सपेरिमेंट था रदरफोर्ड का, इसमें उन्होंने क्या पाया कि ज्यादातर जो अल्फा पार्टिकल है, इट पासेस एज इट इज. ओके, फ्यू अल्फा पार्टिकल्स डेविएट्स बाय से 1 डिग्री, फ्यू अल्फा पार्टिकल्स डेविएटेड बाय 90 डिग्री, फ्यू अल्फा पार्टिकल्स रिटर्न बैक. बट द नंबर ऑफ अल्फा पार्टिकल्स जिसका डेविएशन हुआ, या जिसका 90 डिग्री में डेविएशन हुआ, जिसका 180 डिग्री में रिवर्स हो गया, दिस आर वेरी वेरी स्मॉल. तो ये जो ऑब्जर्वेशन रदरफोर्ड का था कि गोल्ड फॉइल से अल्फा पार्टिकल पास करने से ज्यादातर पास हो जाता है, तो उन्होंने क्या कंक्लूजन किया रदरफोर्ड का अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट से? मोस्ट ऑफ द स्पेस ऑफ द एटम इज एम्प्टी. मोस्ट ऑफ द स्पेस इज एम्प्टी. ओके, then he found that the
few alpha particles are coming back. So when something comes back, rebound back, when it collides something heavier with a heavier mass, then only it can rebound. So Rutherford concluded that the mass of the atom is concentrated in a central place somewhere, which is very, very heavy, and the region occupied by this mass is very small compared to the entire size of the atom. Okay, so atom consists of the mass of the atom is concentrated at a very tiny space, that is later on we called it nucleus. Okay, few alpha particles are deviated, so when the repulsion happens, it means that the nucleus contains some positive charge. That is why it alpha particle is what, doubly ionized helium atom. So alpha particle ko deviate karne ke liye positive charge chahiye, correct? So there must be positive charge which deflected the alpha particle. So as per this experimental observation, Rutherford suggested one model. We call it Rutherford model of atom. Okay. So in that model, the electrons moves around the nucleus in a circular orbit. Okay, and the mass of the atom is concentrated at a very tiny space where we have, this is called nucleus, and electrons moves around this nucleus in circular orbit. So what is the defect in this Rutherford model? Later on the scientists, jitne bhi scientists aaye, unhone phir ek ek question puchna chalu kiya ki agar electron agar ek सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा है, इलेक्ट्रॉन बीइंग अ चार्ज पार्टिकल, ओके, सो इलेक्ट्रॉन को क्या करना चाहिए? इलेक्ट्रॉन चार्ज पार्टिकल है और ये इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रिक फील्ड में, जैसे जब प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहा है, इस रीजन में अगर इलेक्ट्रॉन घूम रहा है तो इलेक्ट्रॉन कंटिन्यूसली रेडिएट एनर्जी, एक्सेलरेटेड मोशन में जब कोई चार्ज पार्टिकल एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में घूमता है तो उसका एनर्जी रेडिएट होना चाहिए, बिकॉज इट इज एन एक्सीलरेटेड मोशन. तो फिर क्या होना चाहिए? स्टेबिलिटी ऑफ द इलेक्ट्रॉन, स्टेबिलिटी ऑफ द एटम जो है, ये एक्सप्लेन नहीं हो पा रहा था. क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन घूम रहा तो इलेक्ट्रॉन को क्या करना चाहिए? इलेक्ट्रॉन जैसा अभी ऐसे घूम रहा तो इलेक्ट्रॉन का एनर्जी लॉस होगा. एनर्जी लॉस होने से क्या होगा? इलेक्ट्रॉन धीरे धीरे न्यूक्लियस के नजदीक आते जाएगा. नजदीक आते आते अल्टीमेटली क्या होगा? द ऑर्बिट शुड बी स्पाइरल इन नेचर. धीरे धीरे क्या होगा? इलेक्ट्रॉन का रेडियस जो है कम होते जाएगा, बिकॉज इलेक्ट्रॉन इज लूजिंग कंटिन्यूसली एनर्जी. स्पाइरलिंग डाउन और अल्टीमेटली इलेक्ट्रॉन शुड फॉल इन टू द न्यूक्लियस. बट ये कभी होता नहीं है. नॉर्मली एटम्स आर स्टेबल. ओके, तो वाई दिस इज नॉट हैपनिंग? सो दिस वॉज नॉट Rutherford मॉडल से इसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता. ओके, सेकेंड क्या था कि अगर कंटिन्यूस एनर्जी का एमिशन हो रहा है इलेक्ट्रॉन घूमने के कारण, तो जो दो इलेक्ट्रॉन का जैसे जैसे एनर्जी कम होता जाएगा वो तो एनर्जी बाहर निकलेगा. सो उस एनर्जी को अगर हम ऑब्जर्व करेंगे, उसको अगर देखेंगे, तो मुझे उसका फ्रीक्वेंसी का स्पेक्ट्रम नजर आएगा. सो दैट स्पेक्ट्रम शुड बी कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम. इट शुड बी कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम. लेकिन ऐसे नहीं होता है. जब हम स्पेक्ट्रम स्टडी करते हैं किसी एटम का, तो हम देखते हैं कि ये लाइन स्पेक्ट्रम है. ठीक है, गैप रहता है. दोनों एक वेवलेंथ निकला, दूसरा वेवलेंथ निकला, दोनों के बीच में कुछ गैप है. कंटिन्यूस वेवलेंथ निकल रहा है ऐसा नहीं है. ठीक है, तो एनर्जी कंटिन्यूस Rutherford मॉडल के हिसाब से क्या होना चाहिए था? क्योंकि कंटिन्यूसली इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, एनर्जी रेडिएट हो रहा है, तो मुझे कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम मिलना चाहिए था. ये भी एक्सप्लेन नहीं हो पा रहा था. सो देन वी स्टडी, देन न्यू वो सजेस्टेड सम मॉडिफिकेशन इन Rutherford मॉडल. ओके, सो ही सेड दैट देयर इज सर्टेन कंडीशन दैट एज लॉन्ग एज the electron moves around the nucleus,
the energy of the electron remains constant. These are called non-radiating orbits. Non-radiating orbits or energy states. Energy state, stationary energy state. This is called stationary energy state. So as long as the electron rotates around the nucleus, it will not radiate any energy. Its energy remains constant. Okay. So this energy states are called stationary energy state. Stationary energy state. Okay. Second, the energy that emitted by the electron, when the electron gets some excitation, okay, the electron jumps from one orbit to another orbit. We will study about all this energy level in energy level diagrams. But jab electron ek orbit se dusre orbit mein jump karta hai, to electron kisi bhi tarah ka energy jo hai na nikal nahi sakta. Electron se energy jo niklega, that energy is a discrete energy state. That is a disk energy jab bhi niklega. So it is in quantum. Ye one quantum matlab h into mu. Mu kya hai? Jo nikal raha energy uska frequency. To energy emission aisa hoga, ya to 1 h nu niklega, ya 2 h nu energy niklega, ya 3 h nu energy niklega, like this. But it can never be 2.5 h nu. Okay, isko kya kehte hai? 1 quantum, 2 quantum, 3 quantum energy. The energy released in a discrete level, and it is not a continuous. We can have integral multiple of h nu ko agar integer se multiple karoge, utna energy electron nikal sakta hai. So the electron emits energy are in quanta, 1 quantum, 2 quantum, 3 quantum, but not 2.5 quantum. Ye nahi hoga. 2.5 quantum energy is not possible. Okay, it is not a continuous. Okay. Third, unka Rutherford Bohr model mein aur ek tha ki kya koi bhi orbit ho sakta hai, kya electron koi kisi bhi jagah pe ghum sakta hai. To unhone kaha no, electron can reside around the nucleus in certain selected paths. Kuch kuch matlab itna hi duri mein electron rahega, uska condition satisfy hona chahiye. वो सब ऑर्बिट पॉसिबल है जहां पर इलेक्ट्रॉन का एंगुलर मोमेंटम, इलेक्ट्रॉन का क्या होना चाहिए, एंगुलर मोमेंटम इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच बाई टू पाई. इंटीग्रल एन इज इंटीजर, इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच बाई टू पाई. एच एक प्लैंक्स कांस्टेंट है, टू पाई इज द नंबर. सो व्हाट इज एंगुलर मोमेंटम? जब कोई पार्टिकल सर्कुलर ऑर्बिट में, सर्कुलर ट्रेजेक्ट्री में घूम रहा है, तो उसका मास इनटू वेलोसिटी, ये हो गया लिनियर मोमेंटम, इनटू द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर. तो एम वी आर इसको कहा जाता है, दिस इज कॉल्ड एंगुलर मोमेंटम. ओके, रोटेशनल मोशन में लिनियर मोमेंटम का, लिनियर मोशन में लिनियर मोमेंटम होता है, रोटेशनल मोशन में इसको एंगुलर मोमेंटम कहा जाता है. तो नाउ एज लॉन्ग एज द इलेक्ट्रॉन कैन रोटेट ओनली ऑन दोज सिलेक्टेड ऑर्बिट्स वेयर इट्स एंगुलर मोमेंटम इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच बाई टू पाई, मतलब वो सब जगह पे वही रेडियस हो सकता है इलेक्ट्रॉन का, जिस जिस जगह पे इलेक्ट्रॉन घूमने से उसका एंगुलर मोमेंटम या तो 1 h बाई 2 पाई होगा, या तो 2 h बाई 2 पाई होगा, या तो 3 h बाई 2 पाई होगा, एंड सो ऑन. बट h बाई 2 पाई का मल्टीपल में होना चाहिए, वही सब ऑर्बिट पॉसिबल है. ठीक है, सो दिस इज द बोर ऑर्बिट. तो बोर ऑर्बिट का कंडीशन क्या है कि इलेक्ट्रॉन का एंगुलर मोमेंटम शुड बी इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ h बाई 2 पाई. ठीक है, सो दिस इज बोर्स थियोरी ऑफ हाइड्रोजन एटम, बोर्स थियोरी ऑफ एटम. नाउ हम क्या करेंगे, अभी
एक इलेक्ट्रॉन जब न्यूक्लियस के चारों ओर घूम रहा तो कौन सा रेडियस में, उसका रेडियस क्या होता है, उसका पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, उसका काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, सो दोज थिंग्स वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड ऑल दीज थिंग्स है ना। अभी हम क्या करते हैं, सपोज एक इलेक्ट्रॉन है जिसका मास है m, ठीक है, जिसका चार्ज है e, ओके, एंड सपोज वो एक nth ऑर्बिट में है, उसका रेडियस ऑफ द ऑर्बिट इज nth ऑर्बिट, तो rn इज द रेडियस, ठीक है, उसका एटॉमिक नंबर है z, तो टोटल न्यूक्लियस में कितना प्रोटॉन होगा, जितना एटॉमिक नंबर है उतना, तो न्यूक्लियस में कितना चार्ज रहेगा, अगर एटॉमिक नंबर मान लो 11 है तो न्यूक्लियस में कितना प्रोटॉन होगा, 11 प्रोटॉन होगा, तो द चार्ज इन द न्यूक्लियस विल बी z इनटू चार्ज ऑफ वन प्रोटॉन इज चार्ज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, तो इतना न्यूक्लियस में चार्ज होगा, ठीक है। अच्छा, सो हम लोग सिंपल फिजिक्स का प्रिंसिपल यूज करेंगे कि एज लॉन्ग एज द इलेक्ट्रॉन रोटेट्स, क्यों रोटेट कर रहा है, बिकॉज न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहा है टुवर्ड्स इटसेल्फ, ठीक है, इस फोर्स को हम कुलम्बिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बोलते हैं, ठीक है। क्या है, व्हाट इज कुलम्बिक फोर्स, F इक्वल टू 1/, ये तो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट एप्सिलॉन जीरो को कहा जाता है, 1/4 pi epsilon 0 चार्ज इन द न्यूक्लियस, चार्ज ऑफ द इलेक्ट्रॉन बाय स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस बिटवीन देम, ठीक है। तो अगर इलेक्ट्रॉन मेरा, ये मेरा न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में कितना एटॉमिक नंबर इनटू दिस इतना चार्ज है ZB, ठीक है, ये मेरा nth ऑर्बिट है जिसका रेडियस Rn है, इसका चार्ज E है, तो कुलम्बिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में, 1/4 pi epsilon 0 चार्ज इन द न्यूक्लियस, Z इंटू E इंटू चार्ज ऑफ द इलेक्ट्रॉन डिवाइडेड बाय द स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस, तो ये जो न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन का डिस्टेंस Rn, दिस मच विल बी द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ओके। नाउ when something, when a particle moves in a circular orbit, it experiences a centripetal force, correct? What is this centripetal force? m v square by r, the force experienced by the electron is mass, velocity of the electron divided by the radius, correct? So what is the cause of this, how this centripetal force is obtained? This is obtained by, this is provided by this electrostatic force of attraction. तो ये इलेक्ट्रॉन का जो सेंट्रीपिटल फोर्स है एम वी स्क्वायर बाय आर एन, ये सेंट्रीपिटल फोर्स किससे मिलता है, इस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से मिलता है, ठीक है, ये क्लियर है। तो इससे काइनेटिक एनर्जी अभी हम निकल सकते तुरंत, कैसे, इसको देखो, Rn एक कैंसिल हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी कितना होता है, 1/mv² होता है, तो इस Rn को इधर लेके जाओ तो ये हो जाएगा 1/2 से मल्टीप्लाई कर दो बोथ साइड, 8 pi epsilon 0 Ze², करेक्ट, एक Rn चले गया, एक Rn ये हो, तो ये हो गया इलेक्ट्रॉन का काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। अच्छा, अभी हम बोर मॉडल, बोर रेडियस ये सब निकालेंगे, तो बोर का जो एक पोस्टुलेट था, अजम्पशन था, वो अजम्पशन था कि इलेक्ट्रॉन कैन रोटेट्स ओनली इन दोज ऑर्बिट्स व्हेयर इट्स एंगुलर मोमेंटम इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ h/2π। तो अभी इसका एंगुलर मोमेंटम क्या होगा, एंगुलर मोमेंटम इज मास, वेलोसिटी mvr, तो रेडियस है Rn, ठीक है, एंगुलर मोमेंटम इक्वल टू इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ h/2π, ठीक है, ये हो गया बोर का एजम्पशन के हिसाब से, ठीक है, ओके। अच्छा, तो अगर मुझे इलेक्ट्रॉन का एनर्जी निकालना है, टोटल एनर्जी, तो एक तो मुझे काइनेटिक एनर्जी मिल गया यहां पर, और एक होगा पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी किसको कहा जाता है, पोटेंशियल इंटू चार्ज, चार्ज इनटू पोटेंशियल को, क्यों पोटेंशियल एनर्जी होगा, बिकॉज इलेक्ट्रॉन इज इन द अट्रैक्टिव फोर्स फील्ड ऑफ दिस न्यूक्लियस, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस अट्रैक्ट कर रहा, इलेक्ट्रॉन इज इन द फील्ड, इन द, यू नो, अट्रैक्टिव फोर्स फील्ड,
तो कितना होगा पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल इनटू चार्ज, ठीक है। अभी इसका पोटेंशियल कितना होता है, पोटेंशियल पोटेंशियल होगा 1/4 epsilon 0 चार्ज इन द न्यूक्लियस, ठीक है, डिवाइडेड बाय रेडियस। अब ये नेगेटिव होगा, क्यों, बिकॉज इट इज एन अट्रैक्टिव फोर्स फील्ड, ठीक है, ये होगा उसका पोटेंशियल। पोटेंशियल को चार्ज से मल्टीप्लाई करने से क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन का चार्ज से ये हो जाएगा इलेक्ट्रॉन का पोटेंशियल एनर्जी। तो कितना हो गया इलेक्ट्रॉन का पोटेंशियल एनर्जी, -1/4 epsilon 0, ठीक है, जेड ई स्क्वायर बाई आर एन, ये हो गया इलेक्ट्रॉन का पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। तो टोटल एनर्जी क्या होगा, वही नेगेटिव, नेगेटिव बिकॉज इट इज एन अट्रैक्टिव फोर्स फील्ड। तो टोटल एनर्जी कितना होगा, काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी, सो टोटल एनर्जी इज नथिंग बट काइनेटिक एनर्जी विच इज जेड ई स्क्वायर बाई 4π ε₀ इंटू आर एन, ठीक है, ये काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी, प्लस पोटेंशियल एनर्जी कितना हो गया 1/4 π ε₀ जेड ई स्क्वायर बाई आर एन, ठीक है। सो दिस इज द टोटल एनर्जी। अच्छा ये कितना 8π ε₀ ना, ये 8π ε₀, काइनेटिक एनर्जी इज 8π ε₀। तो इससे इसको माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा, 8 LCM में आ जाएगा, दोनों में सेम ही है 8π ε₀, दिस विल कम अराउंड -1/8π ε₀ आ गए, ये ज्यादा है ना, 1/4 इज मोर, सो दिस इज जेड ई स्क्वायर -2 ZE² सो ओनली ZE², सो दिस इज व्हाट, दिस इज द टोटल एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन का टोटल एनर्जी कितना निकला, जेड ई स्क्वायर बाई 8π ε₀ आर एन। सो एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज इन द nth ऑर्बिट इज हाउ मच, जेड ई स्क्वायर, जेड एटॉमिक नंबर, ई स्क्वायर बाई 8π ε₀ आर एन, 8π ε₀ इंटू आर एन। आर एन क्या है, रेडियस ऑफ द nth ऑर्बिट, जब इलेक्ट्रॉन आर एन डिस्टेंस पे है तो इलेक्ट्रॉन का एनर्जी इतना है। देखो एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिव ना। अच्छा अभी क्या हो गया, जितना रेडियस जितना कम होते जाएगा ये कितना होगा, उतना कम होगा, ठीक है, कम होगा मतलब नेगेटिव वैल्यू कम हो रहा है, मतलब एक्चुअली वैल्यू बढ़ रहा है ना। सो जो इलेक्ट्रॉन एकदम आर एन अगर ज्यादा होगा, रेडियस अगर ज्यादा होगा तो पूरा डिनोमिनेटर में ज्यादा होगा, इसका वैल्यू कम होगा, इसका वैल्यू कम होने से लेस नेगेटिव होगा तो एनर्जी ज्यादा होगा। तो जो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से फार्देस्ट है, बहुत दूरी पर है, उसका एनर्जी ज्यादा होता है। जो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के नजदीक है, अगर आर एन कम होगा, डिनोमिनेटर में कम है, डिनोमिनेटर में कम है तो ये ज्यादा होगा, मतलब मोर एंड मोर नेगेटिव, ठीक है। तो जो जो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के सामने घूम रहा है उसका एनर्जी कम होगा, जो इलेक्ट्रॉन दूरी पर है उसका एनर्जी ज्यादा होगा। क्लियर हो गया, ओके। सो नाउ यू गॉट व्हाट इज पोटेंशियल एनर्जी, व्हाट इज काइनेटिक एनर्जी, व्हाट इज टोटल एनर्जी, ठीक है। अच्छा इसमें अगर मुझे ये कहा जाए कि भाई इस इलेक्ट्रॉन का रेडियस निकालो, क्योंकि यहाँ पर तो हमने रेडियस ऐसे ही लिख लिया, ठीक है, रेडियस अगर निकालने के लिए बोला जाए तो क्या होगा, चलो लेट अस फाइंड आउट द रेडियस ऑफ द इलेक्ट्रॉन, इसको निकाल लेते हैं, ठीक है, ओके। तो अपना एक कंडीशन था एंगुलर मोमेंटम इक्वल टू एन एच बाई 2π, ठीक है। अभी मुझे वेलोसिटी नहीं चाहिए यहाँ पर, ठीक है, वेलोसिटी को हटाओ। तो अगर वेलोसिटी हटाना चाहते हैं तो हम क्या कर रहे हैं, इस ये वेलोसिटी को हटाने के लिए ऊपर का जो ये जो है इसको मैं नीचे का इसको स्क्वायर करके इससे डिवाइड करते हैं, ठीक है, इसको स्क्वायर करो बोथ साइड, क्योंकि वी स्क्वायर है, वी स्क्वायर को हटाना है
मैं इसको स्क्वायर करके इसे डिवाइड कर रहा हूँ, एम स्क्वायर वी स्क्वायर आर एन स्क्वायर इक्वल टू ऊपर में कितना है जेड स्क्वायर। ये कैलकुलेशन इसलिए मैं करा रहा हूँ ताकि तुमको रखने का जरूरत नहीं पड़े, समझ में आए कि कैसे एनर्जी कैसे निकाला जाता है, काइनेटिक एनर्जी क्या है, इलेक्ट्रॉन का पोटेंशियल एनर्जी क्या है, बिकॉज ये सब बिल्डिंग ब्लॉक्स है, ये नहीं तो रट्टा मारना पड़ेगा सब। तो ये हो गया दिस मच न्यूमरेटर में, इसका स्क्वायर हो गया, मतलब क्या हो गया एन स्क्वायर एच स्क्वायर और ये हो गया फोर पाई स्क्वायर, स्क्वायर करने से ये होगा करेक्ट। चलो वी स्क्वायर कैंसिल हो गया, एक एम भी कैंसिल हो गया, अच्छा ओके। सो इधर से एक आर एन कैंसिल हो गया, अच्छा तो इधर क्या आ जाएगा नीचे, ये इसका सभी कैंसिल हो गया, सो इट इज वन बाई इधर एक एम है इधर एक आर एन स्क्वायर है ओके। यहाँ पर क्या है फोर पाई स्क्वायर ऊपर जाएगा तो फोर फोर कैंसिल हो जाएगा, एक पाई भी कैंसिल हो जाएगा, तो क्या होगा पाई जेड ई स्क्वायर, ठीक है पाई ये पाई ऊपर गया पाई जेड ई स्क्वायर, अच्छा ये इससे मल्टीप्लाई होगा एन स्क्वायर एच स्क्वायर एप्सिलॉन जीरो आर एन, एन स्क्वायर एच स्क्वायर एप्सिलॉन जीरो आर एन, ठीक है आर एन इज द रेडियस ऑफ द एनर्जी ऑर्बिट। चलो ये भी एक कैंसिल हो गया, तो रेडियस कितना हो जाएगा, अभी रेडियस इस तरफ लेके जाओ, सो आर एन इक्वल टू इसको इधर लेके आओ एन स्क्वायर एच स्क्वायर एप्सिलॉन जीरो, ठीक है ये इधर आ गया, ये एम से मल्टीप्लाई होगा पाई एम जेड स्क्वायर, एक मिनट ये नीचे में एम स्क्वायर है, ठीक है ओके एम स्क्वायर है, सो रेडियस इक्वल टू इसे मल्टीप्लाई किया ओके है। देखो ये कैलकुलेशन देखो, हम वो थोड़ा ज्यादा एक ही साथ सब कुछ स्टेप लगा दिया इसके लिए, सो एम एम कैंसिल आउट वन एम लेफ्ट आर एन कैंसिल आउट वन बाई आर एन स्क्वायर था एम आर एन स्क्वायर ओके, सो दिस इज जे डी स्क्वायर बाई एक पाई ऊपर चले गया पाई जेड ई स्क्वायर, इधर क्या हो गया एप्सिलॉन जीरो आर एन, एप्सिलॉन जीरो इंटू आर एन एप्सिलॉन जीरो इंटू आर एन ओके, और ये एन स्क्वायर एच स्क्वायर एन स्क्वायर एच स्क्वायर, ठीक है। तो अगर मैं आर एन को इस तरफ लेके गया, ठीक है रेडियस को इस तरफ लेके गया तो क्या हो जाएगा, इस तरफ गया तो ये हो जाएगा एन स्क्वायर एच स्क्वायर एन स्क्वायर एच स्क्वायर एप्सिलॉन जीरो एंड एम पाई जेड स्क्वायर, ठीक है सो दिस इज द रेडियस ऑफ द nth ऑर्बिट, ठीक है क्लियर हो गया। सो द रेडियस ऑफ द nth ऑर्बिट इज प्रोपोर्शनल टू द एन स्क्वायर, रेडियस ऑफ द nth ऑर्बिट इज प्रोपोर्शनल टू एन स्क्वायर, एन क्या है एन इज द उस ऑर्बिट का नंबर है, फर्स्ट ऑर्बिट में एन इक्वल टू वन, सेकेंड ऑर्बिट में एन इज इक्वल टू टू, थर्ड ऑर्बिट में एन इज इक्वल टू थ्री, एन इज द नंबर ऑफ ऑर्बिट, इसको क्या कहा जाता प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ठीक है। अभी इलेक्ट्रॉन का पोजिशन को एग्जैक्टली आइडेंटिफाई करने के लिए देर आर फोर पैरामीटर्स ओके, फोर वी कॉल इट फोर क्वांटम नंबर्स ओके, एक हो गया कौन सा ऑर्बिट में है दैट इज डिटरमाइंड बाई प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ठीक है वन टू थ्री फोर दैट इज प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। सेकेंड हो गया कि इलेक्ट्रॉन जिस तरह से हम अभी समझा रहे हैं कि एक फिक्स्ड ऑर्बिट में घूमता है एक जैसे ऑर्बिट जैसा, वैसा नहीं, देयर आर रीजन सराउंडिंग द न्यूक्लियस वेयर देयर इज अ प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द इलेक्ट्रॉन, उसको क्या कहा जाता है ऑर्बिट ना बोल के ऑर्बिटल कहा जाता, जहां पर इलेक्ट्रॉन रहने का संभावना ज्यादा है ओके, सो वी कॉल इट ऑर्बिटल। तो जैसे फास्ट ऑर्बिट में एक ही ऑर्बिटल है, एक ही सेक्शन है, उसको कहा जाता है एस ऑर्बिटल, सेकेंड में दो ऑर्बिटल है दो रीजन है, उसको कहा जाता है एस एंड पी। तो अभी सेकेंड क्वांटम नंबर जो है वो डिटरमाइन होता है कि वो कौन सा शेल में है ओके, कौन सा सेक्शन में, कौन सा ऑर्बिटल में है, दैट इज कॉल्ड ऑर्बिटल क्वांटम नंबर। थर्ड एक क्वांटम नंबर होता है कि उसका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर बोलते हैं ओके, एक एक ऑर्बिटल का भी अलग अलग ओरिएंटेशन होता है,
तो उस ऑर्बिटल का कौन सा ओरिएंटेशन है, जैसे एस स्फेरिकल है तो सिमेट्रिक है, बट अगर पी ऑर्बिटल है तो उसका तीन तरह से ये ऑर्बिटल रह सकता है, एक्स एक्स, वाई वाई, जेड जेड। तो अभी वो इलेक्ट्रॉन का अगर कंडीशन ऑफ वाइब्रेशन भी बताना है तो हमको मैग्नेटिक क्वांटम नंबर बताने पड़ता है, एंड फोर्थ क्वांटम नंबर जिससे कि इलेक्ट्रॉन का और भी पता चलता है, दैट इज कॉल्ड स्पिन क्वांटम नंबर, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ओके क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज अपने एक्सिस के बाद घूमता है, सो वी कॉल इट स्पिन क्वांटम नंबर। सो क्वांटम नंबर्स आर दोज पैरामीटर्स व्हिच एग्जैक्टली आइडेंटिफाई द इलेक्ट्रॉन। तो इन एन एटम जितने भी इलेक्ट्रॉन्स है सबका क्वांटम नंबर का जो सेट है, ये जो चार क्वांटम नंबर है सब एक जैसा नहीं हो सकता, सबका कुछ ना कुछ एक अलग होगा। ओके, फोर क्वांटम नंबर्स कैन नॉट बी सेम, करेक्ट। सो नाउ द रेडियस ऑफ द ऑर्बिट इज प्रोपोर्शनल टू एन स्क्वायर, इसका मतलब क्या है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जितना ज्यादा होगा रेडियस उतना ज्यादा होगा, ठीक है। सो ये एक क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज द रेडियस ऑफ द ऑर्बिट, इसमें थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि जैसे हाइड्रोजन एटम का अगर हम कर रहे हैं तो हाइड्रोजन एटम में हमको पता है कि हाइड्रोजन एटम का जो एटॉमिक नंबर है वन है, तो जेड का जगह वन लिख सकते हैं, ठीक है। सो दिस इज आयरन, इसको भी इसका जरूरत नहीं है। काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, रेडियस, ये सब हम लोग निकल दिए, करेक्ट। अगर मुझे एनर्जी को और थोड़ा ठीक से लिखना है इन टर्म्स ऑफ रेडियस तो मैं थोड़ा सा और कैलकुलेट कर लेता हूँ। एनर्जी इन द nth ऑर्बिट इक्वल टू माइनस जेड ई स्क्वायर बाय 8 पाई एप्सिलॉन 0 इंटू आर एन। आर एन क्या है, ये रेडियस ऑफ द nth ऑर्बिट, आर एन की जगह भी ये वैल्यू पुट कर लेता हूँ मैं, एन स्क्वायर एच स्क्वायर एप्सिलॉन 0, ठीक है, पाई मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन, एटॉमिक नंबर ऑफ एटम एंड स्क्वायर, ठीक है, इसमें पाई कैंसिल हो जाता है, ओके ओके। तो ये कितना हो जाएगा, अभी ये ऊपर जाएगा, सो इट इज माइनस एन जेड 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 स्क्वायर हो गया, ई स्क्वायर ई टू द पावर 4 हो गया, ठीक है, एंड नीचे में डिनोमिनेटर में क्या है, 8 एप्सिलॉन 0 एच एप्सिलॉन 0 स्क्वायर ना, दो दो परमिटिविटी है, ये फ्री स्पेस का परमिटिविटी है, एप्सिलॉन 0 स्क्वायर एच स्क्वायर एंड एन स्क्वायर, दिस इज द एनर्जी ऑफ द एनी ऑर्बिट, ठीक है। हाइड्रोजन एटम के लिए हम क्या करेंगे, जेड इक्वल टू 1 ले लेंगे, बिकॉज एटॉमिक नंबर 1 है, और चूंकि ये मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन है, ये चार्ज ऑफ द इलेक्ट्रॉन है 1.6 × 10⁻¹⁹, यू नो ऑल दिस थिंग्स, ये परमिटिविटी है, इसका भी वैल्यू हमको पता है, ये प्लैंक्स कांस्टेंट है, ओके 6.62 × 10⁻³२, तो ये प्लैंक्स कांस्टेंट का भी वैल्यू पता है। सो नाउ लुकिंग ऑल दिस वैल्यूज वी फाइंड दिस कॉन्स्टेंट इज −13.6/n²। दिस इज द nth ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन का इतना एनर्जी होगा, ओके। सो नाउ वी कैन कैलकुलेट दिस पार्ट, ओके। अच्छा, एनर्जी लेवल डायग्राम जानने के लिए हमको थोड़ा और एक काम करना पड़ेगा कि सपोज मेरा एक इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा ये इस एनर्जी स्टेट से पीएथ एनर्जी स्टेट से एनएथ एनर्जी स्टेट से पी एनर्जी स्टेट में जंप कर रहा है, ठीक है। तो यहां पर इसका एनर्जी है एनर्जी ई, एनर्जी में एनएथ स्टेट है ई एन, एनर्जी में पीएथ स्टेट है ईपी, ठीक है। तो व्हाट इज द डिफरेंस ऑफ एनर्जी, अगर इधर से इधर जंप करेगा तो दोनों में एनर्जी डिफरेंस कितना होगा, देखो जब एक इलेक्ट्रॉन एक एनर्जी स्टेट से दूसरे एनर्जी स्टेट में जंप करेगा तो यहां पर एनर्जी था ईएन, यहां पर एनर्जी है ईपी, तो कितना एनर्जी का डिफरेंस हुआ, ईएन माइनस ईपी, ठीक है, अगर ईएन से ईपी, क्योंकि ईएन ज्यादा होगा, ओके। तो ईएन स्टेट में इसका एनर्जी कितना हो गया, दिस मच, ठीक है,
minus m z square e to the power 4 8 epsilon 0 square h square m square. Yeh bhi nth energy state minus pth state mein kya hoga, khali iske jagah p likh do, minus m z square e to the power 4 8 epsilon 0 square h square p square. ठीक है, तो इसको माइनस माइनस प्लस हो जाएगा. सो व्हाट इज द एनर्जी डिफरेंस डेल्टा ई एन माइनस ई पी, दिस विल बी इक्वल टू हाउ मच, ये 1 बाई पी स्क्वायर माइनस, ये तो कांस्टेंट हो जाएगा, एम जेड स्क्वायर ई टू द पावर 4 बाई 8 8 एप्सिलॉन 0 स्क्वायर एच स्क्वायर. ठीक है, ये तो कांस्टेंट है दोनों में, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, सो 1 बाय पी स्क्वायर माइनस 1 बाय एन स्क्वायर. सो दिस इज द एनर्जी डिफरेंस बिटवीन द टू लेवल्स. अभी जेड 1 है, ओके, तो हाइड्रोजन एटम के लिए जेड इक्वल टू 1 होता है. हम यहां से थोड़ा सा और इसको लेके जाते हैं ताकि हमको वेब नंबर बोल के एक टर्म है वो समझ में आना चाहिए. ओके, वी वांट टू नो व्हाट इज वेब नंबर. देखो, जब भी ये एनर्जी डिफरेंस निकलेगा कहीं से, तो एनर्जी कितना निकलता है, एनर्जी इज इक्वल टू एच इंटू न्यू. व्हाट इज न्यू, जो एनर्जी निकल रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी. ठीक है, व्हाट इज न्यू, फ्रीक्वेंसी ऑफ द वेव दैट इज कमिंग आउट. ओके, ये हो सकता है कि ये विजिबल रीजियन में हो, अल्ट्रावायलेट रीजियन में हो, इंफ्रारेड रीजियन में हो, ठीक है, फार इंफ्रा, नियर इंफ्रा, किसी भी रीजियन में हो सकता है. ये डिपेंड करता है कि ये जो एनर्जी निकलेगा एक एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में जब इलेक्ट्रॉन जंप करेगा, तो जो एनर्जी निकलेगा उस एनर्जी का स्पेक्ट्रम को, उस एनर्जी को मैं अगर ऑब्जर्व करता हूँ, हमारे पास इंस्ट्रूमेंट है जिससे मैं वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन से जो एनर्जी निकलता है उसको हम स्टडी कर सकते हैं. ठीक है, स्पेक्ट्रम के थ्रू स्पेक्ट्रम ऑब्जर्व कर सकते हैं. तो जब स्पेक्ट्रम का स्टडी करते हैं ना, तो डिपेंड करता है कि कितना एनर्जी निकल रहा है, डेल्टा डिफरेंस ऑफ एनर्जी कितना है, उस हिसाब से होगा ये फ्रीक्वेंसी. ठीक है, सो दिस, अच्छा अच्छा, फ्रीक्वेंसी और वेलोसिटी में क्या रिलेशन है, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इज इक्वल टू क्या होता, वेवलेंथ इनटू फ्रीक्वेंसी. ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी क्या हुआ, फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू सी बाय लैम्डा, तो एच इंटू सी बाय लैम्डा बन सकते हैं ना. फ्रीक्वेंसी इज व्हाट, वेलोसिटी ऑफ लाइट 3 × 10⁸ मीटर पर सेकंड बाय लैम्डा. तो फ्रीक्वेंसी का हम ऐसे डिनोट कर सकते हैं. तो ये जो डिफरेंस ऑफ एनर्जी निकला मेरा, इसको मैं बोल सकता हूँ एच सी बाय लैम्डा. ठीक है, इक्वल टू दिस मच, एम जेड स्क्वायर इज फॉर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, जेड इक्वल टू 1 ले लेते हैं, e टू द पावर 4 8 एप्सिलॉन 0 स्क्वायर एच स्क्वायर. इतना रटने से अच्छा है थोड़ा कैलकुलेशन सीख लो, बराबर, तो रटने का जरूरत नहीं पड़ेगा. 1 बाय पी स्क्वायर माइनस 1 बाय पी स्क्वायर माइनस 1 बाय एन स्क्वायर. ओके, सो हम क्या करें, 1 बाय लैम्डा इक्वल टू एच सी को इधर कर दो, एम ई टू द पावर 4 बाय 8 एप्सिलॉन 0 स्क्वायर एच एक एच क्यूब हो गया, सी वेलोसिटी ऑफ लाइट इधर आ गया, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव 1 बाय पी स्क्वायर माइनस 1 बाय एन स्क्वायर. ठीक है, अभी देखो ये जो टर्म है, जैसे कि ये मल्टीप्लाइड है, ये टर्म में मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज कांस्टेंट, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज इज कांस्टेंट, एप्सिलॉन 0 परमिटिविटी ऑफ द फ्री स्पेस, प्लैंक्स कांस्टेंट, वेलोसिटी ऑफ लाइट, एवरीथिंग इज कांस्टेंट. इस कांस्टेंट को रेबर्ट बोल के एक साइंटिस्ट थे, उनके नाम के हिसाब से इसको कहा जाता है रिवर्स कांस्टेंट. सो दिस इज रिप्लेस्ड बाय द कांस्टेंट कॉल्ड रिवर्स कांस्टेंट. इसको, इस पूरा टर्म को हम आर से रिप्लेस कर देंगे. ठीक है, आर इंटू 1 बाय पी स्क्वायर माइनस 1 बाय एन स्क्वायर. नाउ व्हाट इज रेसिप्रोकल ऑफ वेवलेंथ. देखो वेवलेंथ क्या होता है, वेवलेंथ मतलब द डिस्टेंस बिटवीन टू सेम कंडीशन ऑफ वाइब्रेशन. मतलब
यहां से ऐसे वाइब्रेशन है, यहां पर भी ऐसा वाइब्रेशन है, तो ये जो दो सेम फेज ऑफ वाइब्रेशन के बीच में का जो डिस्टेंस है इसको कहा जाता है वेवलेंथ। तो अगर देखा जाए एक लैम्डा डिस्टेंस में एक कंप्लीट वेव रहता है, लैम्डा डिस्टेंस में इलेक्ट्रिकल मेथड लगाओ, लैम्डा डिस्टेंस में एक वेव रहता है तो यूनिट डिस्टेंस में कितना वेव रहेगा, 1/लैम्डा, ठीक है, यूनिट डिस्टेंस में कितना वेव रहेगा, 1/लैम्डा, इसके लिए इसको कहा जाता है वेव नंबर, ठीक है। सो दिस पर्टिकुलर वैल्यू रेसिप्रोकल ऑफ वेवलेंथ इज कॉल्ड नंबर ऑफ वेवलेंथ पर यूनिट डिस्टेंस, इसको डिनोट करने के लिए ऐसे न्यू बार से डिनोट किया जा सकता है। सो व्हाट इज वेव नंबर, दिस इज इक्वल टू आर 1/p² माइनस 1/n², ठीक है। सो अभी हमने क्या क्या कैलकुलेट किया, एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन, टोटल एनर्जी हमने ये कैलकुलेट किया, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, रेडियस ऑफ द बोर्स ऑर्बिट, वेव नंबर, ठीक है, एवरीथिंग इज क्लियर अबाउट द कैलकुलेशन पार्ट, क्लियर हो गया, ओके। और हमने बोर पोस्टुलेट का मेजर जो थ्योरी है, पोस्टुलेट का जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि एंगुलर मोमेंटम शुड बी इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ h/2π, ठीक है, एंड एनर्जी एमिटेड इन ए डिस्क्रीट वे, इन ए डिस्क्रीट वे, एनर्जी स्टेट का भी कॉन्सेप्ट समझ में आया, ओके। सो नाउ वी विल स्टडी एनर्जी लेवल डायग्राम, तो यहां से हम लोग का स्टार्ट हो जाएगा। सो दिस इज वेव नंबर, करेक्ट, अगर मैं हाइड्रोजन एटम स्पेक्ट्रम को लू, हाइड्रोजन एटम का, तो ग्राउंड स्टेट एनर्जी स्टेट, ग्राउंड स्टेट में उसका एनर्जी क्या होगा, एनर्जी इन द nth ऑर्बिट इज गिवन बाय वेरी सिंपल वे में दिया जाता है कि एनर्जी इन द nth ऑर्बिट इक्वल टू माइनस 13.6/n² इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ओके, दिस इज द एनर्जी इन द nth ऑर्बिट, ओके। नाउ सपोज अभी मैं एक इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन का डायग्राम ड्रॉ करने वाला हूं, ओके। डिफरेंट साइंटिस्ट ने हाइड्रोजन का एटम को जब एक्साइट किया जाता है तो क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन हायर ऑर्बिट में चले जाएगा एंड कुछ इलेक्ट्रॉन हायर ऑर्बिट से नीचे लेवल में जंप भी करता है, ओके। सो जब भी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन होगा उस समय इलेक्ट्रॉन का जो डिफरेंस ऑफ एनर्जी है दो एनर्जी स्टेट का, वो इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बाहर निकलता है, ठीक है, एक्सरे में भी हम लोग यही देखा, करेक्ट। तो वो स्टडी हम करेंगे कि ये सब क्या है, लेमन बर्नार्ड पैशन ब्रैकेट एंड फॉर्म सीरीज, ये सब क्या है, ओके। सो सपोज मेरा ये n इक्वल टू 1 है, मतलब फर्स्ट ऑर्बिट, इसका एनर्जी कितना है, माइनस 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। अच्छा n इक्वल टू 2 है, सपोज ये n इक्वल टू 2 है, n इक्वल टू 2, तो अगर n इक्वल टू 2 स्क्वायर कर दोगे तो 13.6 को 2 इसके मतलब 4 से डिवाइड करोगे, सो दिस विल कम अराउंड 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस है, माइनस 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट सेकेंड ऑर्बिट का एनर्जी स्टेट है, ठीक है। n इक्वल टू 3 ले लोगे तो 13.6/3 स्क्वायर मतलब 9 से तुम इसको डिवाइड करो तो n इक्वल टू 3 का एनर्जी होता है, इसका वैल्यू आएगा माइनस 1.51 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। n इक्वल टू 4 में, n इक्वल टू 4 इसमें एनर्जी क्या होगा, e4 बोलते हैं, चलो e4 इक्वल टू माइनस 0.85, ठीक है। एनर्जी इन द फिफ्थ n इक्वल टू अगर 5 होगा तो एनर्जी कितना हो जाएगा, 0.54 नेगेटिव ऑफ कोर्स, देन इट इज 0.38। n इक्वल टू 6 कितना होगा, e6 कितना होगा, माइनस 0.38। तो जितने मैं ऊपर लेवल पे जाऊंगा n इक्वल टू 1 n इक्वल टू 2 जितना, देखो लेस इन लेस नेगेटिव होते जा रहा है ना,
पहले कितना था यहाँ पर 13.6 था, आते आते पॉइंट माइनस 0.54, माइनस 0.54 इज मोर देन माइनस 13.6, तो एनर्जी बढ़ रहा और ये जो गैप है ना ये गैप भी कम हो रहा, दोनों एनर्जी के लेवल का जो गैप है कम हो रहा। लास्ट में जब इनफाइनाइट ऑर्बिट में मैं पहुंच जाऊंगा तो एकदम ओवरलैपिंग टाइप का रहेगा ऐसा, तो मैक्सिमम एनर्जी कितना होगा, बढ़ते बढ़ते जीरो हो जाएगा, करेक्ट। नाउ कभी भी कोई इलेक्ट्रॉन अगर जंप करता है कहां पर, फर्स्ट ऑर्बिट में, एनी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन व्हिच इज टर्मिनेटेड एट एन इक्वल टू वन, ओके, एंड इनिशिएटेड फ्रॉम हायर लेवल एन इक्वल टू टू, एन इक्वल टू थ्री, एन इक्वल टू फोर, फ्रॉम एनीवेयर। सो ये जो स्पेक्ट्रल लाइन, इसको जब हम इसका जो स्पेक्ट्रम को जब स्टडी करते हैं, ये कौन से रीजन में रहेगा, अल्ट्रा वायलेट रीजन में रहेगा, ठीक है। इसका फ्रीक्वेंसी ऑफ एमिटेड वेव जो है, इसका जो वेवलेंथ है, ये अल्ट्रा वायलेट रीजन में पड़ता है। इसको कहा जाता है लेमन सीरीज, इस टाइप का स्पेक्ट्रल लाइंस को क्या कहा जाएगा, लेमन सीरीज, ठीक है, लेमन सीरीज। अच्छा, कभी भी अगर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन चालू हुआ और खत्म हो रहा है एन इक्वल टू टू में, सेकेंड ऑर्बिट में, मान लो यहाँ से चालू हुआ, ठीक है, या मैं थोड़ा अलग कलर का पेन यूज कर सकता हूँ, सपोज थर्ड ऑर्बिट से सेकेंड में जंप किया, या फोर्थ ऑर्बिट से सेकेंड में जंप किया, या फिफ्थ से सेकेंड में जंप किया, या हायर ऑर्बिट से जंप किया, बट इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन एंड्स टर्मिनेट्स एट एन इक्वल टू टू, तो इसको हम क्या कहेंगे, बल्मर सीरीज, दिस इज कॉल्ड बल्मर सीरीज। इसका जो स्पेक्ट्रल लाइन है ये विजिबल रीजन में पड़ता है, विजिबल रीजन में पड़ता है। इसको फिर नाम दिया गया एच अल्फा। इसका जो स्पेक्ट्रल, चार स्पेक्ट्रल लाइन को हम लोग स्टडी करते हैं, एच अल्फा, एच बीटा, एच गामा, एच डेल्टा, इस तरह का स्पेक्ट्रल लाइन को हम लोग एच गामा, अल्फा, बीटा, गामा एंड डेल्टा, ठीक है। सिमिलरली अगर एनी स्पेक्ट्रल, एनी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन विच एम्स एट द एन इक्वल टू थ्री, मतलब थर्ड ऑर्बिट में अगर किसी का अगर एंडिंग हो रहा हो, ठीक है, उस तरह उस समय जो हम स्पेक्ट्रल लाइन ऑब्जर्व करते हैं उसको पैशन सीरीज कहते हैं। एम्स एट इनिशिएटेड एट एनी एनर्जी स्टेट बट एम्स एट एन इक्वल टू थ्री, इसको क्या कहा जाता है, पैशन सीरीज, पैशन सीरीज। ये इंफ्रारेड रीजन में, इसका जो स्पेक्ट्रल लाइन है ये इंफ्रारेड रीजन में पड़ता है, ओके। सिमिलरली एनी ट्रांजिशन विच एम्स एट एन इक्वल टू फोर एंड इनिशिएटेड फ्रॉम द हायर लेवल, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, ब्रैकेट सीरीज, करेक्ट। ये नियर इंफ्रारेड रीजन में पड़ता है, दिस इज इन नियर इंफ्रारेड रीजन, ओके। एनी ट्रांजिशन विच एम्स एट एन इक्वल टू फाइव, ओके, फिफ्थ ऑर्बिट में जिसका टर्मिनेशन होता है एंड स्टार्टेड फ्रॉम हायर ऑर्बिट, ठीक है, इसको कहा जाता है फैन सीरीज। ये फार इंफ्रारेड रीजन में पड़ता है, फार इंफ्रारेड, ठीक है। तो एक बार मैं समरी कर देता हूं व्हाट वी हैव लर्न टुडे। वी स्टार्टेड विद आवर डिस्कशन एज अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट, ठीक है। उसके पहले भी अगर एटॉमिक स्ट्रक्चर ठीक से जानना है, सो दिस इज नॉट द एंड ऑफ दिस। वी हैव वेक्टर मॉडल ऑफ एटम, वी हैव बोर्ड समरफील्ड थ्योरी, ओके। इफ यू हैव इंटरेस्ट यू कैन स्टडी मोर अबाउट एटॉमिक स्ट्रक्चर बिकॉज दिस इज द बेसिक यूनिट ब्लॉक ऑफ क्रिएशन। इफ यू आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड एटम स्ट्रक्चर ऑफ एटम, यू विल नो मेनी थिंग अबाउट, मेनी मिस्ट्रीज विल बी अनवील्ड। सो नाउ we studied with alpha scattering experiment which is performed, and based on that experimental observation Rutherford gave some postulates, okay, assumptions, so that we studied what was the defect, that electron stability of the atom and continuous x-ray, continuous spectrum, these two things were not explained by Rutherford model. Later Bohr explained that energy is quantized, there are certain discrete energy states, स्टेशनरी एनर्जी स्टेट्स, क्वांटम थ्योरी का अप्लाई किया, देन ही एक्सप्लेन दैट ओके
As per the Bohr hydrogen atom model, many things are explained. Then we studied about the electron ka potential energy kitna hota, kinetic energy kitna hota, total energy kitna hota, okay. What is wave number, what is Weber's constant, and what happens when electron transition happens from any other orbit to other orbit, how much energy gets emitted, what are the different spectrums generated, in which regions they fall, okay. So all these things we have studied, okay. And this is about your standard 11, basic 12, basic chapters. So if you study from our last 12, 13 years model, so you see the marks is of the order of sometimes 8 marks, 6 marks, 5 marks, 7 marks, on an average 7 marks questions are asked from your modern physics, this radioactivity and structure of atom chapter, okay. So better you study the numericals part of it and objective type questions also. So this is the basic part of it. If time permits, we'll attempt to explain all these questions asked in various competitive examination also. Okay, thank you very much.